आज हम बनाने जा रहे हैं हरमन कार्डन का सबवूफर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं SUB-TS11। ये पीस जिन हमारे मित्र का है, उनका कहना है कि इसमें क्रैकलिंग साउंड आती है। प्रॉपर जो इफ़ेक्ट आना चाहिए वूफर का, वो नहीं है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। इसकी पहले किसी ने बाईपास सर्जरी की है। बाईपास सर्जरी से मेरा मतलब है कि ये जो आप देख रहे हो, यहाँ पर 7 पिन का कनेक्टर है और यहाँ पर 7 पिन का कनेक्टर है। किसी ने इसको डिस्कनेक्ट किया है और इसको बाईपास कर दिया है, जिस कारणवश इसमें जो इफ़ेक्ट चाहिए वो इफ़ेक्ट नहीं आ रहा है। साथ ही साथ यहाँ के वॉल्यूम कंट्रोल को पूरी तरीके से ट्रैक को काट दिया गया है। हम इसको अब ओरिजिनली करेंगे जैसा कि ये होना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने यहाँ के सॉकेट को निकाला है और यहाँ पर काफ़ी कालापन है। कुछ चीज़ें रस्टी भी दिख रही है, उसे हम चेक करेंगे। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है। यहाँ पर हमने इसके पुराने वाले सॉकेट्स को निकाल रखा है, ये हैं, और नए सॉकेट हमने लगा रखे हैं। इसको अभी हम सोल्डर करेंगे। उससे पहले हम यहाँ के पार्ट्स को चेक करेंगे। कालापन है, क्या कुछ पहले जला था पता नहीं, लेकिन अपने हिसाब से जितने भी पार्ट्स है उसको चेक करेंगे। वर्किंग गुड हो गया है। हमने जैसा कि होना चाहिए ओरिजिनली वैसा किया है, और यहाँ पर जो कालेपन थे उसको हमने थोड़ा क्लीन किया है। सभी पार्ट्स चेक किए हैं, ऐसा कुछ भी मुझे मिला नहीं है। और यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोल जो काट कूट कर रखा गया था उसको हमने सही किया है। और एक रेजिस्टेंस यहाँ पर ओपन करके रखा गया था। क्यों करके रखा गया था मुझे नहीं पता, मैंने उसको फिट कर दिया है। किन कारणों से आखिर इसको डिस्कनेक्ट किया गया था, बाईपास सर्जरी की गई थी, इसका हमें अंदाज़ा नहीं मिला। सही चल रहा है, कोई दिक्कत तो है नहीं इसमें। इफ़ेक्ट भी एकदम फर्स्ट क्लास है। पंच बेस का जो आना चाहिए वो है। चलिए अभी हम इसको फिट करेंगे। ये पीस में कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई देखनी चाहिए। ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इस पे कहाँ पर कितनी सप्लाई आनी चाहिए, मैं इसकी थोड़ी चर्चा कर लूँ आपसे।
ये जो सब वूफर है नॉर्मल से थोड़ा सा डिफरेंट है, जैसा कि मैं चेक करता हूँ अक्सर सप्लाइयाँ, वैसा नहीं है। तो इसकी सप्लाई थोड़ा सा आप ध्यान रखना। +59 -59 +15.95 +36-37। ये शायद मैंने इसका म्यूजिक चालू रखा है, इस वजह से आ रहा है। मैं इसका म्यूजिक बंद करता हूँ। पॉज कर दिया मैंने, अब देखते हैं। हाँ, अभी स्टेबल है। प्लस मैं इसकी वायर निकाल देता हूँ। +40 +16 -16 लगभग -41 -16.5। यहाँ पर एक ड्राइवर सेक्शन का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर कुछ भी नहीं है, 0 है। यहाँ पर भी कुछ नहीं है, 0 है। यहाँ पर है +60 वोल्ट। अब आते हैं यहाँ पर माइनस, क्या है ये, माइनस है या प्लस है? कभी माइनस में जा रहा है, कभी प्लस में जा रहा है, क्या है ये? वेरिएट हो रहा है, इसको आप ध्यान में रखें। यहाँ पर ये जो कि बीच का पॉइंट है, जीरो है। यहाँ लास्ट में वेरिएशन हो रहा है हाई लो का। दूसरा 0 है। यहाँ पर -60 है। इसके अक्रॉस हम चेक करेंगे तो एग्जैक्ट आएगा। अभी आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, +40 है और यहाँ पर +60। इसका मतलब हुआ कि ये 20 वोल्ट, अगर इसके अक्रॉस प्लस माइनस अगर मैं मीटर का पॉइंट रखूँगा तो 20 वोल्ट आना चाहिए इधर। चलिए इसको फिट करते हैं। अभी पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी है ये। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं।